हेलो गाइस, अभी सूरत में मेट्रो का काम ज़ोरों से चल रहा है। ये देखिए, ये वर्कर सब काम कर रहे हैं। ये ऊपर ब्रिज पे खड़ा हूँ मैं। बढ़िया काम चल रहा है, मतलब ज़बरदस्त काम चल रहा है। अब तो लगता है 1-2 साल में मतलब पूरा काम ही ख़त्म हो जाएगा। बढ़िया काम चल रहा है। चलो ठीक है, चलो।